अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे हमारे ज़रिए बताई गई नुस्खों से फ़ायदा हासिल कर रहे होंगे और उन्हें अपने दूसरे दोस्तों के साथ शेयर भी कर रहे होंगे। आप जानते हैं मुझे, मेरा नाम है हकीम एम वासिल और आप देख रहे हैं यूनानी आयुर्वेदा। आपकी ज़िंदगी से जुड़ी तमाम बीमारियां और उनके इलाज आपके सामने लाता रहूँगा। आज हम बात करते हैं खांसी। दोस्तों, जब हमें खांसी हो जाती है तो हम बड़े परेशान हो जाते हैं, बहुत परेशानी होती है। हम उसका ट्रीटमेंट करते हैं, इलाज करते हैं और डॉक्टर के पास चले जाते हैं। डॉक्टर कुछ एंटीबायोटिक दवाओं के साथ हमें कफ सिरप भी पीने के लिए देते हैं। उसका इस्तेमाल हम करते हैं बेसोचे समझे और फिर खांसी हमारी इतनी बढ़ती है कि हमें ये कहना पड़ता है कि लगभग तकरीबन सारे कफ सिरप हमने पी लिए हैं और चेस्ट स्पेशलिस्ट को दिखा दिखा कर हम थक गए हैं, लेकिन खांसी जो कि त्यों है, कोई आराम नहीं आ रहा है। फिर हम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाते हैं और खांसी का इलाज सर्च करते हैं, ढूंढते हैं, हमें मिल जाता है और एक नहीं हज़ारों खांसी के इलाज और ट्रीटमेंट हमारे सामने आ जाते हैं। नुस्खों की झड़ी लग जाती है और हेडिंग देखकर हम नुस्खे इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, जिसमें हमको ये बताया जाता है अगर कफ सिरप पी पी कर आप थक गए हैं तो ये नुस्खा इस्तेमाल कर लो, खांसी चुटकी में चली जाएगी। 1 मिनट में खांसी के रोग में आराम आ जाएगा। एक ही खुराक आराम दे देगी और खांसी जड़ से साफ हो जाएगी। दोस्तों, ये अक्ल रखने वाला आदमी समझ जाता है कि ये सारी बातें फेंक हैं, इसलिए कि ये बात तजुर्बे और एक्सपीरियंस की नहीं है, बल्कि लफ्ज़ों के तीर हैं जो लग तो जाते हैं लेकिन उसके ज़ख्म दिखाई नहीं देते। आज हमें ये जानना है कि खांसी कितनी किस्म की होती है, कितनी प्रकार की होती है। मिसाल के तौर पर खांसी तो है नर्वस सिस्टम की कमज़ोर होने की वजह से और डॉक्टर सिरप पिला रहा है चेस्ट का बलगम उतारने के लिए। सारे टेस्ट हो गए और डॉक्टर कुछ नहीं समझ पा रहा है। वो समझता तो तब जब खांसी कोई रोग या कोई मर्ज होती है। तिब में, हिकमत के अंदर, यूनानी मेडिकल साइंस में खांसी कोई रोग नहीं है, बल्कि एक सिम्टम है, एक अलामत है, एक निशानी है। अलामत समझते हैं आप? होम्योपैथिक की जो मेडिसिन होती है उसकी एक लंबी चौड़ी लिस्ट होती है। हाथों में दर्द सुबह में होता है या शाम में होता है, सूरज की रोशनी बढ़ने पर होता है, खाली पेट होता है या रात में होता है, नाश्ता करने के बाद होता है, दिन में किस वक्त होता है, ये सारी निशानियां होती हैं। उसके बाद में कहा जाता है कि ये 200 नस्वामी का इस तरह की दवाइयाँ होती हैं, ये ले लीजिए। खांसी एक निशानी होती है, अलामत होती है, कुछ जगाना चाहती है, अलार्म की एक ट्यून होती है कि बॉडी के अंदर कुछ हो रहा है, भाई इसे चेक करा। चलिए, मैं ज़्यादा बात नहीं करता, आपको समझाना था इसलिए मैंने बता दिया। वीडियो लंबी हो जाएगी। अगर खांसी आज समझेंगे हम, खांसी जो नर्वस सिस्टम की वजह से होती है, अगर खांसी नर्वस सिस्टम के कुछ बिगाड़ की वजह से है तो आप मरीज़ के अंदर, अगर आपको हो रही है तो आप देखेंगे मरीज़ के अंदर ये बात देखेंगे कि उसकी बॉडी में बलगम की ज़्यादती हो रही है, बलगम सफ़ेद पतला निकल रहा है खांसते खांसते, जिस्म ठंडा हो रहा है और पेशाब सफ़ेद
सफ़ेद पेशाब यानी पानी जैसा पेशाब बार बार आ रहा है, खांसी की वजह से सर में दर्द रहता है और वोमिटिंग उल्टी हो जाती है, बार बार उल्टी का मन करता है। अगर मर्ज़ काफ़ी दिनों का हो गया है तो फिर ये खांसी जो आपको हो रही है काली खांसी बन जाती है। अब इसका इलाज कफ सिरप पीना नहीं है, इसका इलाज है आपको ये नुस्खा तैयार करना पड़ेगा। इसका इलाज है प्याज के बीज। ये रहे प्याज के बीज। प्याज के बीज आप किसी भी पंसारी के यहाँ से ले लेना। ये हैं प्याज के बीज, काले होते हैं कलौंजी की तरह। और दूसरे नंबर पर लेनी है काकड़ा सिंगी। ये काकड़ा सिंगी है, सिंग जैसी होती है, इसके अंदर कीड़ा ना हो, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और यह है दालचीनी। इन तीनों दवाओं को बराबर क्वांटिटी में लेकर आपको फाइन पाउडर बनाना है और 2 ग्राम से लेकर 3 ग्राम तक पूरे दिन में 4 बार इसको लगभग 3-3 घंटे के फासले से गर्म पानी से आपको इस्तेमाल करना है। तो आपकी ये नर्वस सिस्टम वाली खांसी जो मैंने आपको अभी सिम्टम्स बताए हैं कि बलगम पतला निकलता है, खांसते खांसते जिस्म ठंडा हो रहा है, पेशाब वाइट कलर का बार बार आ रहा है, सर में दर्द हो रहा है, वॉमिटिंग हो जाती है, तो ये खांसी सिरप पीने की मोहताज नहीं है। इस नुस्खे से जो मैंने अभी बताया है ये चली जाएगी। इस नुस्खे की 2-4 डोज अगर आप एक दिन में उतार लेंगे, 4 बार लेनी है, तो आपको आराम आ जाएगा। मैं समझता हूँ खांसी के मामले में आप समझ गए होंगे कि ये 3 तरह की खांसी होती है। एक किस्म की खांसी, एक प्रकार की खांसी जिसको नर्वस सिस्टम की ख़राबी की वजह से जो होती है, मैंने आपके सामने आज बता दी है। बाकी 2 तरह की खांसी में क्या क्या सिम्टम दिखाई देते हैं, उनका इलाज कैसे करना है, ये सब हम जानेंगे आने वाली वीडियो में। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर और लाइक कीजिए और कमेंट में ये बात लिखकर बताएं आपको तो खांसी नहीं हो रही है। खांसी सिर्फ 3 प्रकार की होती है। एक वो खांसी जो आज बताई है, बाकी 2 खांसी रह गई हैं। आने वाली वीडियो में मैं खुलासे के तौर पर आपको बताऊंगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह निगहबान। हिंदुस्तान जिंदाबाद।